मेरे पहले लेक्चर को लोगों ने लाइक किया, कमेंट किया, शेयर किया, सब्सक्राइब भी किया, जिसके लिए शुक्रिया। तो उसमें कुछ लोगों का था कि कोई हकीम साहब मौसम तो नज़ला ज़ुकाम खांसी का है, आप बालों की बात कर रहे हैं। मैंने कहा बालों से अब बारी आ गई है नज़ला ज़ुकाम खांसी की, इस तरीके से। तो नज़ला ज़ुकाम खांसी ये सीजनल प्रॉब्लम्स में यानी अगर केयर ना की जाए तो फिर खतरनाक साबित हो सकता है। ज़ुकाम आमतौर पर ना मौसम की शिद्दत को बताने के लिए ना जिस्म का एक कुदरती निज़ाम है, जिसमें अगर बहुत ज़्यादा सर्द या बहुत ज़्यादा गर्म हवा हमें अफेक्ट कर रही है, हमारे नाक जो है वो फ़ौरन हमें छींकों की सूरत में वो हमें बताता है जी कि आप ज़्यादा सर्दी या बहुत ज़्यादा गर्मी में हैं, तो अपने आप को आप सेव कर लें। अच्छा, नाक की झिल्ली पे जब किसी ज़्यादा सर्द या ज़्यादा गर्म हवा का असरात आते हैं तो जिस्मानी निज़ाम जिस्म की हिफाजत के लिए ना उस सूरत हाल में या तो नाक के अंदर नाक के पीछे पाई जाने वाली झिल्ली के अंदर नाक की हड्डी में एलर्जी की कैफियत पैदा हो सकती है। एलर्जी हो तो छींकें शुरू हो जाती हैं और नाक से पानी बहना शुरू हो जाता है। अगर वायरस का हमला या किसी किसी और जरासीम का बैक्टीरिया वगैरह का हमला हो गया तो उस सूरत में साथ बुखार, सर दर्द हो सकता है। ठीक है, जुकाम की सूरत हाल में छींकों के साथ नाक से ना एक बेरंग सा पानी बहना शुरू हो जाता है। ये अगर नाक के जरिए आप पानी अगर बहना शुरू हो गया तो ये ज़ुकाम अगर मुनासिब तवज्जो उस वक्त ना दी जाए तो ये फिर गले में गिरना शुरू हो जाता है। गले में गिरने के बाद ये इसको हम नज़ला कहते हैं। अब गले में गिरेगा तो ये ज़ाहिर है वहाँ पे एक अननेचुरल चीज़ या अननेसेसरी चीज़ गले में गिरनी शुरू हुई है तो वो गले को ख़राब करेगी। अब यहाँ भी मरीज़ इलाज पे मुतवज्जे नहीं होता, लाज़मी बात है सांस की नालियाँ और फेफड़े फिर इसकी लपेट में आएंगे। तो यहाँ मेरा मकसद आमतौर पे आपको ना एहतियातें बताना है। जब एक दफ़ा मर्ज हो जाए तो फिर तो दवाइयों का सिलसिला फिर तो होता ही है। ऐसी सूरत हाल में अगर सर्दियों में आप इसका शिकार हो रहे हैं ज़ुकाम का, इसके लिए ढांपें अपने मुंह और नाक को ढांप के निकले। जो ये सामने का जो पोर्शन एक्सपोजर पे होता है ना, नाक मुंह और ये चेस्ट वगैरह तो एक्सपोजर में होता है। तो मोटरसाइकिल वगैरह पे तो इन बहुत ज़्यादा इस पोर्शन पे हवा लगती है, ठंडी हो या गर्म हो। तो इससे बचने के लिए आप अपने इस पोर्शन को कवर करें। मास्क भी लोग मास्क भी लगाना चाहिए, लेकिन मास्क का ये मतलब नहीं है कि 10 रुपए का जितने का भी आपने लिया लगा के तो बस आप काफी अर्से तक वही लगाते नहीं, क्योंकि इनकी अपनी एक एज होती है मास्क की। अब आपका मास्क आपको फायदा तो दे रहा है, लेकिन अगर आपने उसको चेंज नहीं कर रहे टाइम पे तो मास्क के अपने ही ज़रात निकल निकल के वही अंदर जाना शुरू हो जाते हैं। तो डिस्पोजेबल सर्जिकल मास्क होते हैं जो कि इस्तेमाल के बाद 4-5 घंटे के बाद उनको बदल लेना चाहिए। और इसके अलावा जो मास्क हैं जो थोड़े बेहतर या परमानेंट होते हैं उनकी भी सफाई का प्रॉपर ख्याल रखें, क्योंकि अब ये देखें कि मास्क जब आपने लगाना है तो सांस फिर आपने मास्क के अंदर से लेना है। अगर मास्क की सफाई नहीं करते तो मास्क के अंदर लगी हुई मट्टी और गर्द वगैरह वो भी सारी की सारी अंदर ही जाएगी। इसको ज़रा आप एहतियात करें, गर्म और सर्द हवा से बचें। उसके बाद ग़ज़ाएँ हैं कुछ, तो ग़ज़ाओं में अगर सर्द मौसम में इंतहाई सर्द ग़ज़ाएँ इस्तेमाल की जाएँ वो भी यानी कि परेशानी का बाइस बनती है। ज़ाहिर आम सी लगने वाली ये नज़ला ज़ुकाम वगैरह का जो हमें सीजनल और एक आम सी चीज़ लगती है, लेकिन यही अगर इसको मुनासिब तरीके से इलाज ना किया जाए तो ये फिर मवाद अंदर जाने से हमें ये खांसी, कफ, खुश्क और बलगमी उस हिसाब से खांसी की तरफ चला जाता है काम। और वहीं फिर खांसी फेफड़ों की एक गैर फितरी और गैर यानी वो फेफड़े आप बताना शुरू हो जाते हैं कि अभी तक मरीज ने इलाज की तरफ तवज्जो नहीं दी है। तो खांसी भी एक अपने तौर पे ना मरीज को बताती है। वहाँ पे भी अगर नहीं इलाज की तरफ तवज्जो दी जाती तो फिर सांस की नालियाँ आगे से इफेक्ट होना शुरू हो जाता है। मतलब आपको डराना नहीं है, आपको सिर्फ ये बताना है अपने जो टाइम आपने मुआलिज के पास डॉक्टर की या मुआलिज जो भी आप कहते हैं उसके पास जाके आपने लगाना है, वही थोड़ी सी बंदा एहतियात कर ले पहले। तो टाइम और उसका जो फीस वगैरह नॉलेज को देनी है, दवाइयाँ खरीदने टाइम उतना ही लग जाता है, वही बंदा थोड़ी सी एहतियात कर ले। को अगर हम मुनासिब एहतियात से कवर नहीं होता तो ज़ाहिर है मुआलिज के पास जाना पड़ेगा। तो इसको वैसे छोड़ दिया जाता है, इंसान क्या चलें जी काम चल रहा है, क्या नाम से पानी बह रहा है ना क्या है। लेकिन ये खिलाफ फितरत जब चीज़ चली जाती है फिर ये आगे फर्दर हमें परेशानी का बायस बनेगा।
نزلہ زکام کا یعنی کہ سمپل ان شارٹ ورڈنگ یہ ہے کہ وہاں پہ آپ علاج پہ توجہ نہیں دیتے. یہ تو کھانسی پھپھڑوں کی غیر طبیعی ایک حرکت ہے نا جس میں پھپھڑے بھی بتانا شروع ہو جاتے ہیں. یہ علاج کی طرف توجہ نہیں دی جا رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں بتانا آپ کو مقصد صرف یہ ہے کہ آپ احتیاط کریں. ڈرانا مقصد نہیں ہے. پھپھڑوں کی غیر طبیعی حرکت سے بھی اگر وہاں سے بھی علاج پہ توجہ دی جائے تو وہاں بھی بندہ مناسب علاج کسی مستقل اگر معالج سے علاج کرائے اگر احتیاطی کی ہے تو شفا ہو جاتی ہے. لیکن اگر اس کو بھی بندہ کہتا ہے وہ کھانسی بھی لگی رہے کوئی بات نہیں, پھر یہ سانس کی جو نالیاں ہیں نا ان میں پھر تھوڑا سا لمبا علاج ہو جاتا ہے. اس میں انسان کا دمہ, سانس کی نالیوں کا پھیلنا سکڑنا, یہ اس طرح کی شدید حالتوں کے سامنا کرنا پڑ جاتا ہے. تو بجائے یہ کہ بندہ بعد میں جائے اور پھر اس کو آرام آنے میں دیر لگے, ٹائم لگے, جو ٹائم ادھر معالج کے پاس, ڈاکٹر حکیم جو بھی آپ کہتے ہیں اس کے پاس اگر جا کے وہی ٹائم بندہ پہلے سے احتیاطوں میں لگا دے. احتیاطوں میں وہی جو میں پہلے بتا چکا کہ سردی میں سردی سے اور گرمیوں میں گرمی سے بچیں. اسی طریقے سے غذاؤں کا سارا جو نظام ہے اس کو آپ موسم کے مناسبت سے فضائی آلودگی سے بچیں. اگر بائک چلانے والے حضرات ہیں تو ہیلمٹ ٹھیک ہے, چلان سے تو بچاتا ہی ہے لیکن آپ کو بھی بچاتا ہے. خدا نخواستہ گرنے کی صورت میں چوٹ. اور ادروائز اگر ہمارے ٹاپک پہ آتے ہیں تو جو پولوشن ہے, جو فضائی آلودگی ہے, وہ بجائے آپ کو لگنے کے وہ ہے ہیلمٹ کی اسکرین اگر کبھی آپ اتار کے دیکھیں تو اس کے اوپر گرد لگی ہوگی. سبب کے مطابق جہاں لیکچر میں نا اس طریقے سے نا آپ کو دوائیاں یا نسخے نہیں بنائے, وہ نہیں بتائے جا سکتے. اس کا کوئی اتنا فائدے کی بجائے نقصان ہو سکتا ہے نا. ایک نسخہ اگر ایک مریض استعمال کر رہا ہے, اس کو شوگر نہیں, وہ خمیرہ استعمال کر رہا ہے یا اطرافل استعمال کر رہا ہے, یہ میٹھے ہوتے ہیں عام طور پر. تو ایک دوسرا مریض جو شوگر جس کو زیادہ ہے شوگر کا وہ مریض ہے, تو وہ وہی استعمال اگر میرے کہنے پہ کسی کہنے پہ استعمال کرنا شروع کر دے گا تو وہ ادھر سے تو ٹھیک ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے الگ بات ہے. شوگر لیول خراب ہو جائے گا, کوئی نئی مصیبت. اس لیے دواؤں صرف احتیاطیں ہیں, آپ اپنے طور پہ صرف احتیاط کرنی ہے. دوائیں اور یہ ٹوٹ کے وہ ہر مریض کے لیے ایک ہی طرح کی چیز موافق نہیں ہوتی ہے. کسی کا مزاج خشک ہے, کسی کا مزاج گرم ہے, خشک بتا رہا ہے, گرم بتا رہا ہے, ڈفرنٹ مزاج. نبض کو دیکھنا ہوتا ہے, مریض کی ظاہری حالت, پیشہ مریض کا کیا ہے, اس کے حساب سے دوائیں دی. بلڈ پریشر کی اگر ہائی بلڈ پریشر کا کوئی بندہ ہے کسی دوسرے بندے سے دوائی پوچھ کے استعمال کر لیتا ہے, اس دوائی میں کوئی سالٹ ہے, بلڈ پریشر انکریز کر جائے گا. اس طریقے سے میٹھے کا میں نے بتایا, اطرافل یہ خمیرے ہیں جو کہ نزلہ زکام کھانسی میں عام طور پہ دیے جاتے ہیں. اگر میٹھے ہیں تو وہ شوگر کے مریض کے لیے تو شوگر فری چیز نسخہ چاہیے ہوتا ہے. اس لیے دواؤں کے سلسلے میں آپ نے جس معالج پہ آپ کو یقین یا اعتماد ہے آپ اس سے آپ رکھیں. تو احتیاطوں تک امید ہے کہ اگر احتیاطوں پہ کام کیا جائے تو مرض ہونے نہ دیا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے. باقی اگر ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو آپ اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. تھینک یو.